हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल पापा जी टेक्नो। तो सो गाइस, आज हम बात करेंगे Redmi Note 14 Pro प्लस 5G फ़ोन के बारे में। और देन दोस्तों, आज का टॉपिक होने वाला है डायलर पेड साउंड प्रॉब्लम। तो देन दोस्तों, आप अपने फ़ोन में इस डायलर पेड में साउंड आता है तो इस साउंड को बंद कैसे कर सकते हैं, तो वीडियो पे बने रहिएगा। और आप हमारे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलते हैं टॉपिक की ओर। सेटिंग ओपन करेंगे, देन यहाँ पे साउंड वाइब्रेशन ऑप्शन शो होगा, इसको टैप करेंगे। देन थोड़ा स्क्रॉल करेंगे, स्क्रॉल करने के बाद ऑप्शन शो होता है एडिशनल सेटिंग्स, टैप करेंगे। देन टैप करने के बाद कुछ ऑप्शन शो होते हैं हमें। तो पहले ही ऑप्शन शो होता है डायलर पेड साउंड्स। तो देन इस बटन को हमें ऑफ कर देना है। देन ऑफ करने के बाद आपके डायलर पेड का साउंड बंद हो जाएगा। जैसे कि देख पा रहे हैं, हमारे डायलर पेड का साउंड बंद हो चुका है। तो इस हिसाब से आप अपने फ़ोन में डायलर पेड साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।